आधी रात को मुझे पेशाब लगी और मैं उठ गया। जब मैं बाहर जाने लगा तो पश्चिम वाले कमरे से चरमर चबाने की आवाज आई, जैसे कोई कुछ खा रहा हो। मैं हैरान था, इतनी रात को परदादी और छोटे चाचा क्या खा रहे हैं। तभी पश्चिम वाले कमरे का दरवाजा खुला और छोटे चाचा ने इशारे से मुझे बुलाया। बोले, मुन्ना इधर आ, यहाँ मांस है, आकर खा ले। चांदनी में मैंने देखा उनके होंठों के पास लाल दाग थे, जैसे खून लगा हो। मुझे डर लगा। मैंने कहा मुझे नहीं खाना। ये सुनते ही उनका चेहरा सख्त हो गया और वह गरजे, इधर आ। मैं डरते डरते उनके पास गया। कमरे में घुसते ही तेज खून की गंध आई। खिड़कियां काले कपड़े से ढकी थी, इसलिए कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। अंधेरे में परदादी की हंसी सुनाई दी। वह बोली, मुन्ना खाट पर मांस रखा है, ऊपर आकर खा ले। मैं हिचकिचाया तो छोटे चाचा बोले, नखरे मत कर, जब कहाँ है खा ले। इतना कहकर उन्होंने